देखिए, काली खांसी में बलगम नहीं होता। अच्छा। ये गले में खराश होके इतनी उठती है कि खांसते खांसते आंखों से पानी भी निकल जाता है, और जिसका मसाना कमजोर है उसका पेशाब भी निकल जाता है। तो इसे काली खांसी मतलब काला क्यों बोला गया है? काला इसलिए बोला गया है कि जिसमें बलगम होता है ना, जी। वो तो तर खांसी में आ जाती है, हम्म। और इसमें बलगम नहीं होता। जी। और गले को जैसे कौवा कड़ा कड़ा करता है, ऐसे टक ठक आवाज आती है, उसको काली खांसी नाम रखा गया।